आज मैं लेके आई हूँ पनीर की एक ऐसी मिठाई जो आपने कभी नहीं खाई होगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए कद्दूकस करा हुआ पनीर लेंगे, उसमें दूध डाल के इसे 2 से 3 मिनट के लिए चलाते हुए पकाएंगे। इसके बाद फिर इसमें दूध डालेंगे और इसी तरीके से 2 से 3 मिनट के लिए फिर पकाएंगे। इसके बाद इसमें मिल्क पाउडर डाल देंगे और इसी तरीके से चलाते हुए पकाते रहेंगे। इसके बाद चीनी डाल के इस तरीके से हो जाए तब इलायची पाउडर डाल के इस तरीके का होने तक इसे पकाएंगे। इसके बाद एक बर्तन में घी लगा के इसको इस तरीके से सेट कर देंगे। उसके बाद ऊपर से बादाम लगा के इसको 2 घंटे के लिए छोड़ देंगे। जब ये ठंडा हो जाए इस तरीके से कट करेंगे। इस तरीके से आप लोग बना के जरूर देखिएगा।